छोटी तेज भागो। ठीक है भैया। मम्मी मम्मी सुनिए जरा, मम्मी मुझे वो स्कूटर चाहिए। अभी हम लोग पिकनिक पे हैं। ये लो ये गुड़िया से ही खेलो, अभी तुम बाद में दिला दूंगी तुम्हें। नहीं मुझे वो स्कूटर चाहिए, मुझे कैसे भी वही वाला स्कूटर दिलाओ। मुझे छोटी के लिए कुछ करना होगा, आइडिया। छोटी तुम टेंशन मत लो, तुम्हारे लिए बहुत अच्छा स्कूटर बना दूंगा। ये लकड़ी मुझे मिल गई, इसे लेके जाता हूँ। पहले इस पर ड्राइंग बना लेता हूँ, फिर इसके सभी पार्ट को काट लेता हूँ और हल्के हल्के करके सभी पार्ट को जोड़ने लगता हूँ। अब इसको कुछ इस तरीके से जोड़ लेता हूँ। अब ऐसे जुड़ गया ये, थोड़ा इसको ऐसे जोड़ लेता हूँ। हैंडल तैयार हो चुका है इसका। भैया आप इतनी मेहनत करके मेरे लिए स्कूटर बना रहे हो, तो ये लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? हाँ छोटी, ये लोग जरूर लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। ठीक है भैया, मैं देखती हूँ कौन कौन सब्सक्राइब करेगा। अभी पूरा बन चुका है, बस इसको जोड़ना बाकी है। अभी जुड़ भी गया, अब इस पे कलर करता हूँ। अब इस पे कलर भी हो ही चुका है। चलो छोटी के पास लेके चलता हूँ। छोटी देखो मैंने स्कूटर बना लिया है। वाओ बेटा, ये तो तुमने बहुत अच्छा बनाया है। थैंक यू मम्मी। चलो छोटी आओ, इसे चलाते हैं, जल्दी आओ। वाओ भैया, इसे चलाते हुए तो बहुत मजा आ रहा है।